अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में 3 क्रेजी फैक्ट्स तो आपको शॉक कर देंगे। अर्थ का 9% ऑक्सीजन सिर्फ अमेज़न रेन फॉरेस्ट से आता है। इसको लंग्स ऑफ द अर्थ भी बोलते हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट एक सिग्निफिकेंट पोर्शन सीजन का वापस खुद ही कंज्यूम कर लेता है। नंबर 2, अमेज़न रेन फॉरेस्ट का एरिया है अराउंड 5,50,000 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि मोर देन हाफ साइज है कनाडा, चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स का। नंबर 3, 40,000 प्लांट स्पीशीज़, 2,200 फिशेज़, 1200 बर्ड्स, 420 मैमल्स और 370 रेप्टाइल्स साइंटिफिकली क्लासिफाइड हुए हैं अमेज़न रेन फॉरेस्ट में। फैक्ट्स अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।